नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आज आप सबका इस वीडियो सीरीज़ में। आज मैं बात करूंगा वेंटिलेटर के बारे में। अक्सर धारणा है हमारे देश में कि वेंटिलेटर पे गया है तो बचेगा नहीं, या अनफाउल मीन से उसको वेंटिलेटर पे डाल दिया गया है, हॉस्पिटल पैसे बना रहा है, डॉक्टर पैसे बना रहा है। अक्सर ये धारणा देखने मिलती है, इवन फिल्मों में भी कई बार ये दिखाया गया है। मेरे पेरेंट्स भी कहते हैं कि वेंटिलेटर पे गया अब तो बचेगा नहीं। तो ये देखिए, कहीं ना कहीं हमको ये सोच बदलनी होगी। वेंटिलेटर अपने आप में एक ऐसा मशीन है जो आपको सांस देता है। कब देता है? जब स्थिति खराब है, संक्रमण है, दिल का दौरा है, दिल बंद हो चुका है, अंग अच्छे से काम नहीं कर रहे, तब ये मशीन हम अमूमन तौर पे प्रयोग करते हैं। हर किसी को वेंटिलेटर नहीं लगाया जाता है मोस्टली सिक पेशेंट्स को, जो थोड़े गंभीर रूप से ग्रसित हैं, जिनको करंट कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है। आज मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ अभी इसके बाद कि कैसे कोई विक्टिम है, कोई पेशेंट है, उसको वेंटिलेटर उनकी मदद कर रहा है और क्या इसका फंक्शन है, किस तरीके से हम इसको प्रयोग करते हैं किसी की जान बचाने के लिए। तो आइए चलते हैं इस वीडियो की ओर। अभी आपके सामने एक पेशेंट है, काफ़ी सिक पेशेंट है। ये निमोनिया हुआ है, इनको सांस अच्छे से नहीं चल रही थी, इस कारणवश इनको वेंटिलेटर मशीन पे हमको स्विच करना पड़ा। तो यदि अब आप मेरे लेफ़्ट तरफ देखें तो ये जो मशीन दिख रही है ये वेंटिलेटर है। इससे कुछ ट्यूब्स निकल के इनके अंदर जा रहा है जो इनको सांस प्रोवाइड कर रहा है। लेफ़्ट साइड यदि ऊपर मॉनिटर की तरह आप देखेंगे तो 110 111 के आसपास जो दिख रहा है वो दिल का धड़कन है, इनका खुद का धड़कन है। माइंड करिए, इनकी खुद की धड़कन है। नीचे जो दिख रहा है 99% वो ऑक्सीजन का प्रमाण दर्शा रहा है जो मशीन सपोर्ट कर रहा है, और उसके नीचे जो 19 दिख रहा है वो ब्रीदिंग रेट है, सांस जितनी बार ये ले रहे हैं वो अप्रोप्रिएट हमको दिखा रहा है। ये वीडियो दिखाने का मेरा मेन मकसद आप लोग को ये है, ये व्यक्ति जीवित है। अक्सर जो आपके मिसकंसेप्शन है वेंटिलेटर पे है बचन, जी नहीं, ये सिक हैं, डेफिनेटली निमोनिया है, फेफड़े में काफ़ी ज़्यादा, इसके लिए मशीन पे डाला गया है। होपफुली ये रिकवर करके घर जाएंगे, बट अभी के लिए ये वेंटिलेटर मशीन पे हैं, पूरी तरीके से जीवित है। आपने अभी देखा कैसे विक्टिम को मदद पहुंचा सकता है वेंटिलेटर। मैं मान रहा हूँ कि वेंटिलेटर मशीन यूजुअली जिस समय लगाया जाता है तो पेशेंट काफ़ी सिक होता है। कई केसेस में मरीज़ जो है बचते नहीं है। इसका ये मतलब नहीं है कि वेंटिलेटर का पूर्ण रूप से हम दुरुपयोग करें, या वेंटिलेटर के लिए ऐसी धारणा बना लें कि भाई इसमें अगर कोई जा रहा है तो वापस नहीं निकलेगा। हर पेशेंट टू पेशेंट देखिए रिज़ल्ट वैरी करता है, किंतु वेंटिलेटर एक अभिशाप नहीं है। इसको प्लीज़ उस रूप में ना लें। ये लोगों की जान बचाने के लिए बिल्कुल कारगर है, पूरे विश्व में ये यूज़ होता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में ये धारणा है कि वेंटिलेटर पे गया तो बचेगा। आगे मैं आप लोग के लिए एक वीडियो पोस्ट करूंगा किसी सर्वाइवर के साथ, तो होपफुली आप लोग का थोड़ा कॉन्फिडेंस इसमें दोबारा गेन होगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और वेंटिलेटर के भय से प्लीज़ मुक्त हो जाएं। थैंक यू।